तो दोस्तों देखते हैं आखिर किस देश का टेप सबसे मजबूत है जो इस पागल लड़के की गर्लफ्रेंड का वजन संभाल सकती हैं। तो सबसे पहले बारी आती है अमेरिका के टेप की। जब इस टेप से लड़की को बांधकर लटकाया जाता है तो अमेरिका के टेप को कुछ नहीं होता है। अब बारी है पाकिस्तान के टेप की। जब इसे पाकिस्तान के टेप से बांधकर लटकाया जाता है तो टेप लड़की का वजन नहीं संभाल पाती है और लड़की पानी में गिर जाती है। अब बारी है इंडिया के टेप की। तो दोस्तों उसे देखने से पहले अगर आप इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हैं तो आपकी कोई एक विश पूरी हो जाएगी। प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में अपना नाम लिखना मत भूलना क्योंकि विश उन्हीं की पूरी होगी। तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं कि जब इस लड़की को इंडिया के टेप से बांधकर लटकाया जाता है तो इंडिया के टेप को कुछ नहीं होता है।